एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। एज यू नो, आई एम नेहा। गाइस, आज की वीडियो में शेयर करूंगी कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे हिकअप्स यानी हिचकी को रोकने के लिए। हिचकी कहीं भी किसी को भी आ सकती है। अगर आपको हिचकी आती है तो उसके बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं, लाइक खाना खाते समय बात करना, खाना जल्दी खाना, खाने की ओवर ईटिंग करना, मसाले वाला खाना खाना, कोल्ड ड्रिंक, अल्कोहल, स्मोक, स्ट्रेस, ये सारे रीजन होते हैं हिचकी आने के। आमतौर पर जब हिचकी आती है तो हम सोचते हैं कि हमें कोई याद कर रहा है और उसका हम नाम लेना स्टार्ट कर देते हैं तो हिचकी रुक जाती है, या फिर हम बहुत सारा पानी पीना स्टार्ट कर देते हैं तो भी हिचकी रुक जाती है। अगर आपको हिचकी आती है और इन नुस्खों से हिचकी नहीं रुक पाती है तो आप ये घरेलू नुस्खे भी ट्राई कर सकते हैं और हिचकी से तुरंत राहत पा सकते हैं। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि वो घरेलू नुस्खे हैं क्या, तो आप वीडियो पूरी देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक, शेयर, कमेंट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने मेरा चैनल तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए एक रेड कलर का बटन है जिस पर सब्सक्राइब लिखा हुआ है, एंड उसके बगल में एक छोटा सा बेल आइकन है, उसे भी क्लिक करिए ताकि आपको मेरी वीडियोस की अपडेशन तुरंत मिल जाए और मेरी कोई वीडियो मिस ना हो। चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए लेट्स गो टू द वीडियो। अगर आप हिचकी से तुरंत राहत पाना चाहते हैं तो आप 1 चम्मच चीनी खा लें, इससे हिचकी आना तुरंत बंद हो जाती है। या इसके अलावा हिचकी को रोकने के लिए आप 1 चम्मच चॉकलेट पाउडर खाएं, ऐसा करने से भी हिचकी तुरंत बंद हो जाती है। अधिक तला हुआ या फिर कार्बोनेटेड ड्रिंक पीने से हिचकी आना शुरू हो जाती है। इलायची में कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो कि हमें हिचकी से तुरंत राहत देते हैं। इसके लिए 1 चम्मच इलायची पाउडर को खाने से हिचकी में तुरंत आराम मिल जाता है। हनी यानी शहद पीने से भी हिचकी में तुरंत राहत मिल जाती है। आप इसमें थोड़ी सी काली मिर्च या फिर नींबू का रस भी मिक्स करके पी सकते हैं, इससे भी हिचकी में तुरंत आराम मिल जाता है। अल्कोहल, कोल्ड ड्रिंक पीना या फिर स्मोकिंग के कारण आने वाली हिचकी को रोकने के लिए नींबू सबसे अच्छा नुस्खा है। नींबू का 1/4 टुकड़ा काट कर मुंह में डालकर चबाने से भी हिचकी तुरंत ठीक हो जाती है। इसके अलावा दालचीनी पाउडर, काली मिर्च पाउडर, आइस क्यूब यानी कि बर्फ को मुंह पर रखकर चूसने से हिचकी में तुरंत राहत मिलती है। गाइस, आप इनमें से कोई भी एक नेचुरल रेमेडी चूज कर सकते हैं और लाइफ को इजी बना सकते हैं। तो गाइस, ये थे कुछ इंस्टेंट रेमेडीज जिनको आप ट्राई कर सकते हो और अपनी हिचकी से तुरंत राहत पा सकते हो। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी यूजफुल लगी हो तो उसमें लाइक, शेयर, कमेंट कर सकते हैं। अगर आपने मेरे चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं जल्दी ही एक न्यू वीडियो के साथ आऊंगी। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए एंड कीप स्माइलिंग ऑलवेज। बाय।